आपको लग रहा है मार्केटिंग मुश्किल है और कहां से स्टार्ट करें ये समझ नहीं आ रहा, तो आप अकेले नहीं हो। ज्यादातर सैलून ओनर यही सोचते हैं और इसी वजह से शुरू ही नहीं करते। लेकिन हकीकत ये है कि मार्केटिंग इतनी मुश्किल नहीं है जितनी आप समझ रहे हो। आपको बस सिंपल स्टार्ट करना है। सबसे पहले फेसबुक और इंस्टाग्राम पर अपना प्रॉपर पेज बनाना है। फिर अपनी सर्विसेज की सिंपल वीडियोस या फोटोज डालना स्टार्ट करना है और साथ ही अपने एरिया के लोगों को टारगेट करना है ताकि वो आपको देख सकें। आपको परफेक्ट नहीं होना, बस स्टार्ट करना है। जब आप विजिबल होना शुरू हो जाओगे तो कस्टमर आना शुरू हो जाएंगे। अगर आप चाहते हो कि मैं आपको प्रॉपर सेटअप करके दूं तो मुझे डायरेक्ट मैसेज करो।